अभी इसमें एक और चीज़ दिखाता हूँ मैं। देख रहे हो लाइट, क्या लाइट है इसमें, क्या लग रही है मस्त। ये लाइट भी लगा रखा है, क्या नहीं है इसमें वो बताओ। सीट फुल्ली मॉडिफाइड है, सीट नई बिठाई है। अभी हम करेंगे नाइट राइड इस पे। तो पहले यहाँ से निकलते हैं, फिर मैं आज अभी खाली इसका सिर्फ तुम लोग को आवाज़ सुनाता हूँ हाईवे पे। ये व्लॉग में हम सिर्फ आवाज़ सुनेंगे इसकी कि बच्चों को देखो कैसा चेकआउट कर रहा है, बच्चों को देखो कैसा देख रहा है। कैसा देख रहा है गाड़ी को, खुश हो रहा है एकदम। हाँ रुकते थोड़ा स्लो चलते, ज़रा आने देते उनको, बच्चों को। क्या मुंह देख रहा है। खुश हो गया बेचारा बच्चा रैप सुन के। सब बच्चों लोगों को खुश करना चाहिए थोड़ा। सुन रहे हो पॉप्स एंड क्रैकल्स, क्या पॉप मार रही है गाड़ी। क्या मजे दे रही है, ईयरगैज़म हो रहा है, प्रॉपर ईयरगैज़म। क्या क्या पटाखे फोड़ रही है, क्या पॉप मार रही है यार। सुनो, हाँ सुनो। चलो भाई इस ब्लॉग को यहीं एंड करते हैं, बारिश बहुत तेज़ होने लगी है तो कैमरा ख़राब ना जाए उसके लिए इसको बंद करना ही बेहतर है। ठीक है, तब तक के लिए मिलते हैं, बाय बाय, अल्लाह हाफिज़।